أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يؤتوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. آپ کو تعجب میں نہ ڈالے ان کے مال اور ان کے اولاد, یہی چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ان کو عذاب دے ان چیزوں کی وجہ سے دنیاوی زندگانی میں, اور ان کے جان نکلے اس حالت میں کہ وہ کافر ہی ہوں. اور قسمیں کھاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی کہ بے شک وہ تم میں سے ہیں, حالانکہ وہ تم میں نہیں ہیں, لیکن یہ لوگ ڈرپوک ہیں. اگر وہ پائیں گے کوئی پناہ کی جگہ یا غار یا سر گھسانے کی جگہ تو الٹے بھاگیں گے اسی طرف رسیاں توڑاتے ہوئے. اور بعض ان میں وہ ہیں کہ آپ کو تانا دیتے ہیں خیرات کے بارے میں, یعنی اس کے تقسیم کے معاملے میں. اگر ان کو کچھ ملے تو خوش ہوں, اور اگر نہ ملے تو ناراض ہوں. اور کیا اچھا ہوتا کہ اگر وہ راضی ہوتا ہے اسی پر جو دیا ان کو اللہ نے اور اس کے رسول نے, اور کہتے کافی ہم کو اللہ, وہ دے گا ہم کو اپنے فضل سے اور اس کا رسول, ہم تو اللہ ہی کی طرف رغبت رکھتے ہیں. شبہ گزر سکتا تھا کہ جب یہ منافق مردود ایسے ہیں تو ان کو مال اور اولاد کی نعمتوں وغیرہ سے کیوں نوازا گیا. اس کا جواب دیا گیا کہ یہ نعمتیں ان کے حق میں بڑا عذاب ہے, جس طرح ایک لذیذ اور خوشگوار اچھی غذا تندرست آدمی کی صحت و قوت کو بڑھاتی ہے, اور مریض کو ہلاکت کے قریب کر دیتی ہے. یہی حال ان دنیوی نعمتوں کا, یعنی مال اور اولاد وغیرہ کا ہے. ایک کافر کے حق میں یہ چیزیں سوئے مزاج کی وجہ سے زہر ہیں. چونکہ کفار دنیا کی حرص و محبت میں غرق ہوتے ہیں, اس لیے اول اس کے جمع کرنے میں بے حد کوفت اٹھاتے ہیں, پھر ذرا نقصان یا صدمہ پہنچ گیا تو جس قدر محبت ان چیزوں سے ہے اسی قدر غم سوار ہوتا ہے. کوئی وقت اس کے فکر و اندیشے اور اس کے خیالات سے خالی نہیں ہوتا. پھر جب موت ان کو محبوب چیزوں سے جدا کرتی ہے اس وقت صدمے اور حسرت کا اندازہ کرنا ہی مشکل ہے. غرض دنیا کے عاشق اور حریص کو کسی وقت حقیقی چین اور اطمینان میسر نہیں ہوتا, پھر محض اس خوف سے کہ کفر ظاہر کریں تو کفار کا سا معاملہ ان کے ساتھ بھی ہونے لگے گا. قسمیں کھاتے ہیں کہ ہم تو تمہاری ہی جماعت میں ہیں, یعنی مسلمانوں میں شامل ہیں, حالانکہ یہ بالکل غلط ہے. اگر آج ان کو کوئی پناہ کی جگہ مل جاوے یا کسی غار میں چھپ کر زندگی بسر کر سکیں, یا کم از کم ذرا سا سر گھسانے کی جگہ ہاتھ آ جاوے, تو غرض حکومت اسلامی کا خوف نہ رہے تو سب دعوے چھوڑ کر بے تحاشا اسی طرف بھاگنے لگیں گے. چونکہ نہ اسلامی حکومت کے مقابلے کی طاقت ہے نہ کوئی پناہ کی جگہ ملتی ہے, اس لیے قسمیں کھا کھا کر جھوٹی باتیں بناتے ہیں. بعض منافقین اور بعض عرب یعنی دیہات کے رہنے والے گمار صدقات اور مال غنیمت کی تقسیم کے وقت دنیاوی حرص اور خود غرضی کے راہ سے حضور کی نسبت تانے دیتے تھے, زبان درازی کرتے کہ آپ نے تقسیم میں انصاف نہیں کیا. مگر یہ اعتراض اسی وقت تھا جب تک ان کی خواہش کے موافق صدقات وغیرہ میں سے حصہ نہ دیا جائے. اگر انہیں خوب جی بھر کر خواہش اور حرص کے مطابق مل گیا تو خوش ہو جاتے اور کچھ اعتراض نہیں کرتے, گویا ہر طرح مال و دولت کو قبلہ اور مقصود ٹھہرا رکھا تھا. آگے بتلاتے کہ ایک مدعی کا ایمان کا متمع نظر یہ نہیں ہونا چاہیے, یعنی بہترین طریقہ یہ ہے جو خدا کا پیغمبر اپنے ہاتھ سے دیں اس پر آدمی راضی اور قانع ہو اور صرف خدا پر بھروسہ کرے.
और समझे कि वो चाहेगा तो आइंदा भी अपने फजल से बहुत कुछ मरहमत फरमाएगा। और इस दुनिया की मताए फानी को नसबुल आइन न बनाए, सिर्फ खुदावंद रब्बुल इज़्ज़त के क़ुर्ब और रज़ा का तालिब हो, और जो ज़ाहिर व बातिनी दौलत खुदा व रसूल के सरकार से मिले उस पर खुश और मुतमईन हो। ऊपर से मुनाफिकीन का बयान चला आ रहा था, इस रुकू के अख्तिताम तक यही मजमून है। वो अल्लाह ताला के रास्ते में जाने के लिए जी चुराते हैं, झूठे बहाने तराश कर करके अपने आप को बचाना चाहते हैं, और फिर दिखलावे के लिए कुछ मालो मता देकर ये कहना चाहते हैं कि अगर हम ना सके तो हमारी तरफ से माल कबूल कर लीजिए। तो तफसील गुजर चुकी है कि अल्लाह ताला उनके माल को निफाक और कुफर की हालत में हरगिज़ कबूल नहीं फरमाएगा, बल्कि ये नमाज वगैरह भी पढ़ते हैं तो खुश दिली के साथ नहीं, बल्कि सुस्ती और बोझ के साथ कि अगर हम नमाज ना पढ़ें तो लोग हमको मुसलमान न समझेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी फिर उनमें से बहुत सौ को अल्लाह ताला ने माल भी दिया और औलाद भी दी, और ये अल्लाह की बड़ी नियमतें हैं। माल भी अल्लाह की नियमत है और औलाद भी। अगर माल न हो तो आदमी भिकमंगा बनेगा, मजबूर और मुफलिस होगा, झूठ चोरी दगाबाजी और खयानत के ऊपर आमादा होगा। बल्कि हदीस में फरमाया गया कादल फ़ख्र यकूना कुफरा, कि मोहताजगी बाज़ मरतबा कुफर तक पहुंचा सकती है। और औलाद भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नियमत है, इसीलिए तो अंबिया किराम ने अल्लाह से औलाद मांगी थी। तो अब जहन में ख्याल आता है कि जब मुनाफिकीन अल्लाह के पास उनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई मकाम नहीं है, तो अल्लाह ने उनको दुनिया के माल औलाद क्यों अता फरमाए। उसका जवाब दिया गया कि अल्लाह ताला ये चाहता है कि दुनिया ही में उनको अजाब दे दे और उनकी जान इस हालत में निकले कि वो काफिर हो। यानी माल व औलाद वो या कामयाबी की दलील नहीं है, बल्कि असल कामयाबी तो ये है कि ईमान बिल्लाह, ईमान बिल आखरा, ईमान बिल रसूल, ये सारी चीज़ें उनको नसीब हो। यानी अल्लाह पर, योम आखिरत पर, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान हो, ताकि हमेशा की ज़िंदगी कामयाब हो। दुनिया के मालो मता से आदमी कब तक फ़ायदा उठाता है, जब तक के सांस है। बल्कि बहुत सी मिसालें तो ऐसी हैं कि कई लोगों ने कहा कि मौल साहब, औलाद न होती तो अच्छा था। यानी औलाद बजाय फ़ायदा पहुँचाने के उसके लिए जहमत का ज़रिया बन गई, और माल बाज़ मरतबा जान लेने का भी ज़रिया बनता है। तो दुनिया में मालो मता का होना एक कामयाबी की दलील नहीं, वरना फिरौन, कारून, शद्दाद, नमरूद, इनको कामयाब होना चाहिए था। फिर ये आपकी खिदमत में हाजिर होकर झूठी कस्में खाते हैं कि ये मुसलमान हैं। अल्लाह फरमाते हैं वमा हुम मिनकुम, हालांकि मुसलमान नहीं है, तुम में से नहीं है, बल्कि डरपोक कौम है। कहीं भी थोड़ा सा खिसकने की जगह मिल जाए यार सर छुपाने की, तो ये आपके पास से आपको छोड़कर भाग जाएंगे, क्योंकि इनके अंदर कुव्वत और हिम्मत है ही नहीं। शुजात और हिम्मत उस वक्त नसीब होती है जब अल्लाह पर और आखिरत पर कामिल ईमान हो। ईमान की कमज़ोरी इंसान को हर जगह कमज़ोर कर देती है। फिर बाज़ देहात के मुनाफिकीन का यह हाल था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सदक़ात या माल गनीमत तकसीम करते तो आपके बारे में एतराज़ करते कि आपने इंसाफ से काम नहीं लिया। नऊज़ु बिल्लाह, कितना बड़ा इल्ज़ाम है। एक मौके पर यही एक गंवार ने यूँ कहा था, मादलता फिल क़स्म, कि आपने तकसीम में इंसाफ से काम नहीं लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इतना जवाब दिया कि अल्लाह के बंदे, अगर मैं इंसाफ न करूँ तो और कौन इंसाफ करेगा। यानी कितना सादा जवाब दिया आपने। उसके ऊपर आप न मुसल्लत हुए, न उसको मारने काटने का हुक्म दिया, बल्कि फरमा मैं इंसाफ न करूँ तो कौन इंसाफ करेगा। और आप फरमाते इन्नमा अना क़ासिमुन व ख़ाज़िनुन वल्लाहु युती, कि मैं तो बस तकसीम करने वाला हूँ, देने वाले तो अल्लाह ही हैं, और जिस तरह अल्लाह का हुक्म है उसके मुताबिक मैं तकसीम करता हूँ। तो इन मुनाफिकीन की आदत ये थी कि अगर उनके मन मर्जी मिल गया तो खुश हो जाते, और अगर उनके मिजाज के मुताबिक न मिले, कुछ कम पड़ जावे तो नाराज़ होते। नतीजा क्या निकला कि उनको अल्लाह उसके रसूल से ज़र्रा बराबर मोहब्बत नहीं है, बल्कि माल से मोहब्बत है। जैसे आज भी अपने इलाके की एक ज़ुबान है, ज़ुबान की एक इस्तलाह है कि जिधर गुड़ उधर मक्खियाँ, मतलब एक रिश्ते नाते से कोई लेना देना नहीं है, माल की मोहब्बत है। और ये जो माल के दोस्त होते हैं, ये मुसीबत के वक्त कोई साथ नहीं देता, ये आरजी दोस्ती है। क़ारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि दोस्त की तीन किस्में होती हैं रिश्तेदारों की, एक जानी, दूसरा नानी और तीसरा ज़ुबानी। जानी का मतलब
ऐसा दोस्त या रिश्तेदार जो अपनी जान कुर्बान करके भी दोस्त का साथ देगा। और नानी का मतलब वो अम्मा की अम्मा नहीं बल्कि नान कहते हैं रोटी को, यानी दस्तरखान का बिलावड़। जब खाने को मिला फजाइल बयान करेगा, अरे बहुत अच्छा आदमी है ये, और जैसे खाने को न मिले बस उसके बाद वो उससे नाराज़ होगा, उसको कहते हैं नानी यानी रोटी का दोस्त। और तीसरा जुबानी, इसको मराठी में कहते हैं घैस न दैस वाजवा रो वाजवा, यानी सिर्फ मीठे बातें करने वाला। उसकी एक मिसाल भी दी हज़रत क़ारी सैयब साहब ने कि एक मरतबा एक शायर बादशाह के पास गया और कहा जहाँ पना आपका क्या कहना, आपकी बादशाह तो ऐसी है जैसे हफ्ते अकलीम की बादशाह होती है, और सखावत अल्लाह ने आपको वो दी कि उसका क्या कहना, और वज़रा तो आपके पास ऐसे हैं जिसके कोई इंतहा नहीं, और आपके ज़माने मखलूक के लिए जो शर साबी व शादा भी और राहत व आराम मैसर हुआ पहले कभी देखने को नहीं मिला। गया बहुत ज़्यादा उसके फजाइल बयान किए, बादशाह खुश हो गया और कहा कि फलां तारीख को आइए, मैं आपको 500 रुपये इनाम दूंगा। उस ज़माने में 500 रुपये बहुत बड़ी दौलत होती थी। शायर बहुत खुश हो गया कि बादशाह ने इनाम देने का वादा किया है। किसी से 10-15 रुपये उधार लेकर शेरवानी भी सिलाई। जिस तारीख को जाना था ज़रा बन सच कर बादशाह के सामने जाना चाहिए, अच्छे अंदाज में गया, शाही सलाम भी किया। बादशाह उसकी तरफ देखने के लिए तैयारी नहीं। उसने कहा जहाँ पना मैं वो शायर हूँ जिसने आपके शान में कसीदे पढ़े थे, तारीफें की थी, आपने मुझे आज की तारीख का वादा किया था इसलिए मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, और आपने 500 रुपये इनाम देने का वादा किया था। बादशाह ने कहा बेवकूफ़ चल अपना काम कर, तूने मेरी ज़ुबानी तारीफ की, मैंने तेरा ज़ुबानी वादा किया, लेना देना बराबर, यहाँ से निकल, तुझको कुछ नहीं देता। तो इसको कहते हैं ज़ुबानी। दोस्त की कितनी किस्में हैं? तीन, जानी, नानी और ज़ुबानी। अब अक्सर दोस्त आजकल कैसे हैं आप इसका अंदाज़ा लगाइए। और सबसे बेहतर दोस्त तो वो है जो किसी के आखिरत को संवारने के लिए मुआविन व मददगार बन जाए। दुनिया का फ़ायदा कितना है, घंटे दो घंटे का, लेकिन किसी को साथ में रखकर उसका अगर दीन बनाया तो इंशाल्लाह दुनिया भी बनेगी और आखिरत भी बनेगी। तो इन मुनाफिकीन का हाल ये था, उनको तो चाहिए कि यूँ कहे हसबुनल्लाह, हमें अल्लाह काफ़ी है, वही काफ़ी जो हमें अल्लाह और उसके रसूल देंगे। इन्ना इलल्लाह रागिबून, हम हर सूरत में अल्लाह की तरफ रगबत रखते हैं, दुनिया से हमें क्या लाने देना, असल मामला अल्लाह से है, अल्लाह हमसे राजी है तो बस सब कुछ हमें मिल गया। अल्लाह इसके समझ नसीब फरमावे और हमें भी तक्वा व तहारत इनाबत इलल्लाह अता फरमाए। सुभानअल्लाह बिहम्दी सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुक व नतूबु इलैक।